सो हेलो दोस्तों, आप तरह तरह की रिंगटोन ढूंढते रहते हो तो आप रिंगटोन का बहुत ज़्यादा शौकीन होते हो तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना, क्योंकि दोस्तों मैं ऐसी रिंगटोन के बारे में आपको बताने वाला हूँ। पूरा यूट्यूब में ऐसा रिंगटोन कहीं पे भी नहीं देखा होगा या फिर किसी भी यूट्यूबर ने आपको नहीं बताया है। तो दोस्तों वीडियो पसंद आने में दोस्तों वीडियो को लाइक करना और दोस्तों में शेयर जरूर करना। दोस्तों चलो बिना टाइम वेस्ट किए मैं वीडियो को स्टार्ट करता हूँ। दोस्तों इस रिंगटोन को मैं खुद यूज करता हूँ अपने फ़ोन में यार, जब भी मैं आपको बताता हूँ, नहीं तो मैं नहीं बताता हूँ किसी को यार। यहाँ पे देख सकते हो हर बार की तरह इस बार भी क्या करना है वही, यहाँ पे हमारे प्यारे सब्सक्राइबर आपको हमारी बात समझ में आ रहा है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे टाइटल है, देख सकते हो यहाँ पे टाइटल में क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देख सकते थोड़े नीचे आने के बाद डिक्टेशन खुल जाएगा, तो ब्लू कलर में ऐप लिंक दिया हुआ, सिंपली इसको आपको क्लिक करना और डाउनलोड कर लेना। यार इतना बेहतरीन रिंगटोन है कि मैं आपको बता नहीं सकता यार। इस रिंगटोन के बारे में मैं भी यूज करता हूँ दोस्तों, जब भी मैं आपको बताता हूँ यार, एक बार अपने फ़ोन में सेट कर लेता हूँ, चाहे आप जहाँ पे भी रहेंगे वहाँ का लोग आप ही की तरफ देखेगा और आपका आपसे जरूर पूछेगा भाई कौन सी एप्लीकेशन का इस्तेमाल करते हो, हमें भी बताओ। तो गाइस चलो यहाँ पे देख सकते हो रिंगटोन का ये लोगो इस तरह है, तो सिंपली इसको मैं क्लिक किया और ओपन किया। ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो थोड़ी आने के बाद यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों रिंगटोन खुल चुका है, ओपन होने वाला, थोड़ी ऐड आ चुका है, तो इसे मैं हटा देता हूँ। तो दोस्तों इस एप्लीकेशन में ऐड ही आता है यार, हमारे भी दिमाग खा रखा है। तो दोस्तों सिंपली क्या करना है, रिंगटोन में क्लिक करना है। रिंगटोन में क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देखते हो इतना बेहतरीन रिंगटोन यार, अलग अलग कैटेगरी में यार, इतना बेहतरीन रिंगटोन है कि पूरे यूट्यूब में ऐसा रिंगटोन आप कहीं पे भी नहीं देगा यार। एक बार यहाँ पे इसको इस्तेमाल जरूर करो। अलग अलग कैटेगरी का यहाँ पर रिंगटोन दिखता है, यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों डीजे सॉन्ग यार, बेहतरीन रिंगटोन यहाँ पे आप लोग को मैं हमेशा रिंगटोन के बारे में मैं बताते रहता हूँ यार, इसको जरूर इस्तेमाल करो यार। इतना बेहतरीन रिंगटोन है कि यहाँ पे देख सकते हो यार, अलग अलग कैटेगरी में यहाँ पे रिंगटोन दिया है। तो यहाँ पे देख सकते हो कितना बेहतरीन रिंगटोन है कि यार मैं आपको दिखा दिया। तो यार देख सकते हो कितना बेहतरीन रिंगटोन है। आपको सिंपली क्या करना है, सेट करने के लिए दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे से 3 डॉट आपको दिखाई दे रहा, तो सिंपली आपको इसमें क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो रिंगटोन आपको क्लिक करना, रिंगटोन में कर लेना, या अलार्म में करना चाहते हो अलार्म, या फिर नोटिफिकेशन में करना चाहते हो, या कॉन्टैक्ट में कर सकते हो, या फिर इस एप्लीकेशन को आपको पसंद आने में शेयर भी कर सकते हो। तो इतना बेहतरीन रिंगटोन है यार, एक बार इसे जरूर इस्तेमाल करो यार हमारे कहने में। तो वीडियो पसंद है पड़ा तो वीडियो को लाइक कर दो और मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। दोस्तों वीडियो पसंद है पड़ा तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। लेटेस्ट टेक्नोलॉजिक वीडियो देखने के लिए बेल आइकन को दबा के ऑल में प्रेस कीजिए। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। अपना